हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हम अपने सैमसंग के फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को कैसे ऑन कर सकते हैं। जैसे गाइस हम अपने फ़ोन में ये टाइपिंग करते हैं तो इसका साउंड ऑन करना है, तो इसको हम कैसे ऑन कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं जाना सेटिंग के आइकन पर। तो जैसे गाइस हमें सेटिंग, तो इस पर हमें क्लिक करना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पे भी हमें क्लिक कर देना है। तो गाइस देखिए थोड़ा ऐसा इंटरफेस हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है सिस्टम साउंड एंड वाइब्रेशन कंट्रोल। तो इस पे हमें क्लिक करना है। सिंपली क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है सैमसंग कीबोर्ड, तो इसको हमें ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद हमको जाना है, तो हमको इधर टाइपिंग करनी है। तो जैसे कि देखिए यहाँ पर साउंड आ रहा है। तो आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, यहाँ बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और तब तक के लिए थैंक यू।